Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, all students. I welcome you all in today's lecture. And our course is recruitment and selection. And today we will be discussing what is employee testing and selection. Okay. So testing and selection is also a very important part of recruitment and selection procedure. In our earlier classes, we discussed what is the recruitment and selection, and what is the job analysis, and what are the job descriptions, and what is the difference between job description and job specification. And we also discussed what is the procedure of recruitment, and we also discussed what are basically the steps involved in screening and application screening and recruitment and selection procedure. And what is the role of the resume? So all these things we sometimes discussed, and what is the job specification? We also took a case study of that. I think that assignment is also pending, and you will be providing me at a later stage at any time. So today we will be discussing what is employee testing and selection. So, and can anybody tell me what is basically the testing? What do you mean by the testing? You are unmute, so anybody can tell me what do you mean by testing? So what is this procedure? Do you know what is the testing procedure in the organizations? Reach? Hello? सुन रहे हैं आप? जी आप बताएं सर जी. तो मंथली की कोई बार नया प्लेसमेंट बात करें, मैंने ट्रायल पीरियड पे रखे हुए इंदो क्या किस पे रखा जा रहा है सर? ट्रायल पीरियड तो उनके रखे हुए इंदो ना, तो उन्हें ही टाइप तो टेस्टिंग इन द रिक्रूटमेंट प्रोसीजर. सो व्हाट व्हाट डू यू मीन बाय द टेस्टिंग? इट मींस व्हेन यू अप्लाई फॉर अ जॉब, व्हेन यू अप्लाई फॉर अ जॉब एंड you know that sometime you firstly you apply for a job because on the basis of the advertisement, and then people will shorten your applications or candidature, and then ask you to appear in a screening test, and then ask you to appear in a written test before calling you for a formal interview and then the selection procedure. So the testing and the selection. Testing means when we test the employees with regard to their credentials and their skills and the capacities. Either these capacities are matching the job requirement in the organization or not. So the testing is a procedure which employers take to shortlist the candidates. Okay, for taking the employment decision. So that is testing in that sense, right? Okay. So these are the objectives of this chapter, and you will be able to know what is the difference between reliability and validity. And you will also be able to know how to validate the test, and how the testing guidelines can be used, and then how, what are the ethical and the legal considerations in the testing, and then we will also discuss the 8 important tests which are used by the employers during the selection procedure, and we will also discuss the what are the key points to remember during. Conducting the background investigations. The background investigations also be part of the testing and selection. So first of all, let us discuss why the selection is important. Why the careful selection is important. Why employers should put more focus on the selection procedure. So number one point is, you know, that organizational performance always depend upon the part the subordinates play in the organizations, and that role or the performance of the employees depend upon set of skills they have, set of attributes they have. If
your employees have the right type of the skills and right type of the attributes, attitudes and behaviors, then that set of attributes, skills and knowledge will be transformed into the higher level of the performance. And that higher level of employee performance will also result in the increased and enhanced organizational performance. If your employees are lacking in certain skills, so it will hamper the performance. It will not only hamper their own performance, but it will also be costly for the organization. So it is very much important for the organization and the employers that they must address, they must carry out the recruitment selection procedure in a way that they are able to identify and the people who possess the right type of skills. So, because you know that as an employer, their main objective is to place a right person at the right place. So if you are unable to select right person, you will be certainly unable to place him at the right place. So organization performance totally depends upon the employee performance, and employee performance depends upon their set of the skills. So the selection procedure is basically to identify the people having the right skill for the right job. So the recruiting and hiring, second point is the recruitment and hiring procedure is not without the cost. It is the costly procedure. It is not the routine thing which you can carry out at any time. Okay, it is not a job. It is not very much easy thing. So if you are engaging in a very costly procedure, you are engaging in a procedure that have so many, you know, repercussions. So you must be careful for that, because the costs are involved. Time, very much precious time is devoted for this procedure. So that procedure should be, taken very carefully, right? And third point, very important point, it is the legal implications of the hiring procedure. If you are unable to hire a right person, and fall in a position where you have picked a wrong person and you have left a right person, then you will be dropped into a situation in which you might be liable to a particular fine or something through the courts, because a person who has not been hired by you, despite the fact that he or she was very much suitable for that position and was eligible for that position, but due to the faults in your selection procedure, you were unable to hire that person. So that person will again knock the doors of the courts, and then you will be in trouble. So your procedure of the selection and the recruitment and the testing should be in compliance with the local and the international laws. So say, for example, the set of laws which govern the recruitment procedure, one thing is the EEO, Equal Employment Opportunity Laws, that basically address the non-discriminatory selection procedure. So what is the non-discriminatory selection procedure? It means that the procedure which should be fair enough, that should be the transparent enough, and to tell the people transparent in a sense that no any eligible person is devoid of its right. Okay, so your practice, you are not discriminating the people based on their gender, based on their race, based on their disability or the ability factors. So if you have done anything wrong, that person may knock the door of the court. And the situation in which you have committed a mistake, that situation is called a negligent hiring. Negligent hiring means it is a situation where an employer
was unable to hire a right person, or in other words, you have hired a wrong person. So that is called a negligent hiring. So that negligent hiring will not only be costly for you, as we discussed in first point, but it will be also dropping you in the lower the board. So these are three major conditions which imply that the organization should be very much careful in conducting the test and interviews. Okay, so how can we avoid the negligent hiring? First of all, the first procedure, as we discussed earlier, it is the scrutiny of the applications. Okay, because we have to match the applications, the applicant's resume with the job descriptions and the job specifications. Okay, so job specification is basically the checklist which enable you to sort out the what sort of the people with the what sort of the requisite skills are needed by your organization. So careful scrutiny will let you know that which person is eligible and which person is not eligible. If you have not done the scrutiny in the right way, you might have made a person eligible who is otherwise ineligible, or you might have concluded that that person is ineligible. However, that person was very much eligible for that post just because you ignored some points and some facts. So it is very much important that you conduct the scrutiny procedure very rightly and very carefully. Okay. The first thing is that the application, employment application, must be scrutinized in a rightful and careful way. Okay. The second point is to get the application's written authorization for the reference checks and carefully check the reference. So we have an opportunity that we sometime as an employer, we ask the persons to provide us the references. Okay. So first of all, you must get an authentication or authorization from those persons. Good thing is, the best thing is, you must ask them to provide the references. Okay. Because this reference provision should be willful, okay, and voluntary. And then you must tell them that you will be counter-checking from those references about the conduct of that employee. Okay. So, and then you must carefully check those references. The references are the people who might have been in contact with your prospective candidate in past. Say, for example, a candidate who has applied for the organization A, and he has been working in organization B. So you have asked them to provide the references from the organization B so that you can counter check that person's attitude and behavior while he or she was in that organization. So this is that person whom you are contacting and you wish to get the information. That is called a reference. Okay. The reference might be your professor who have taught you these special courses for which you are applying for a job. So there might be the other people who might be your reference, say your some friends or the people who are in the key positions. But normally in organization setting, either your past employer or your past professors can be cited as a reference in your application as the resume. Okay. The third point is save all records and information you obtain about the applicant. That is a major thing. If you have any problems in the scrutiny and you think that any information which is very much relevant, you must document it and keep a record. And the best thing is you have to maintain a portfolio for each applicant. Okay. And write down any points which are relevant to that. So that if at any moment, at any later moment, you have to present those information to the court or to anybody, you must be in a handy position so that you have all the records and the points
on which you have decided in a particular way. Okay. Reject applicants who make false statements of the material facts are the people who have a conviction record of offenses directly related and important to the job in question. So that is very much important thing. Any person who make a false claim or who make who forges or who distorts the information, that person should be, that applicant should be rejected, because it will create a problem for you in the future. So that, and any person who have a conviction record may also be rejected in a scrutiny process, right? Balance the applicant's privacy rights with others' need to know, especially when you discover the damaging information. That is very important thing in a HR person, that if you have any information, because you have the access to the very personal information of the applicants and the candidates and the employees. So a major thing is to keep the privacy rights of the employees and the candidates, right? So although you have a need to know, the employers have the need to know about key facts about the applicants, but you have to keep the secrets as a secret, and you have keep the secret as a confidential, because you cannot damage the people's reputation just because of your own wish and will, because you want to take the decision either to hire a person or not. So you are at liberty if you think that that person does not fulfill your criteria. So you have to take a decision, and you must have a justification for that. If in any case you want to justify it in the court of law, you must be in a position to justify it. But you have to ensure that the any damaging information is not revealed to anybody other than your that recruitment and selection board or any people who are involved in this process. Okay, if you leak out that information to other people, so it will not only be damaging for that particular person, but that particular person may pose a threat to you, your organization, if he or she feels that your any act have damaged their reputation. So he may again go to knock the door of the court and to seek a remedy against your action. So you must be doing this kind of work. Take immediate disciplinary action if problem arises. Yes, sometime we need to do that. If anything it is very much damaging to you, you may take a disciplinary action against those candidates. Sometimes you don't need to do that. Again. So these are the things why the negligent hiring is very much important to know, and you must know that how to avoid that. Okay, it is important to avoid the negligent hiring because it is very much costly thing, and you will have greater problem to face. So in order to proceed further, you must understand the basic testing concepts, and those concepts are reliability and the validity. So what is the reliability? The reliability is the consistency of the scores obtained by the same person when retested with identical or equivalent tests. Or it is a question that are the test results stable over time? Okay. And test validity is the accuracy with which a test, interview, and so on measures what it purpose to measure or fulfills the function it was designed to fill. Okay, and it was a question, does the test actually measure what we need for it to measure? So the reliability and validity concepts are very much important to understand. Reliability is basically the consistency of this course. Okay, it relates to the testing instruments. Okay, the instrument which you used to test the employees for a particular job. So your instrument, the test instrument or the test questionnaire will be reliable when it has ability to produce the constant scores over time.
okay, if you test the person for different time periods, so there must be the condition that that person is getting the similar scores with the time intervals or with the difference in the time. Okay, so this is the concept of reliability. And validity kya hai? Validity ye hai ki the content which is contained in the test instrument, it basically represents the original contents and original measures. Because if you want to test some person's knowledge about human resource management, so your questionnaire or your test instrument must contain the questions related to human resource management, not about mathematics and physics and etc. So if anything which is irrelevant in your instrument, it will pose a threat to the validity of that instrument or testing instrument. Okay. I think I have shown this slide to you sometime in class, but we won't discuss it here. So there are some types of the validities. First type is the criterion validity. So what is the criterion validity? This is the type of validity based on showing that the scores on the test and the predictors are related to the job performance and the criterion. So a test score in this class related to school knowledge of human resource management. Okay. So what is the criterion validity? It is the relationship between the predictor and the criterion. Say for example, if a person who scores on a particular test, score high on the particular test, so he must score high on the performance. Say for example, if you are the student of the HR, okay, your score on the HRM class will represent your scores or of the performance when you are hired by an organization as an HR skills or an HR system. Okay, in other words, say for example, अगर आप HR के जो है वो student हैं, ठीक है, और आपका आप HR में आप A grade लिया है, ठीक है, और वहाँ पे इसका मतलब ये हुआ कि आप A grade जब आप लेते हैं, इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास human resource management से related enough information है, ठीक है, तो जब आप एक HR assistant के तौर पर या एक HR consultant के तौर पर या जो भी आपकी position है, say for example entry point पे आप वहाँ पे जो आप job में जाते हैं, तो यहाँ पे जो हायर परफॉर्मेंस लेता है इसमें टेस्ट में या कोर्स में, तो वहाँ पर भी वो हाई परफॉर्मर होगा, ठीक है, जहाँ पे जो लो परफॉर्मर है वो वहाँ पे भी लो परफॉर्मर होना चाहिए, या कम से कम दिस देयर शुड बी अ डिफरेंस बिटवीन द हाई परफॉर्मर एंड द लो परफॉर्मर, सही है। तो ये अगर इस तरह की चीज़ है तो हम कहते हैं कि जी ये क्राइटेरियन वैलिडिटी है, ठीक है। तो इसका मतलब ये होगा कि अगर आप मिसाल के तौर पर किसी बंदे का टेस्ट लेते हैं किसी जॉब के लिए, जैसे आप किसी से ड्राइविंग का टेस्ट लेते हैं, ठीक है, आपने ड्राइविंग का ड्राइवर सेलेक्ट किया और उस ड्राइवर के लिए आपने क्या है उसे अपने गाड़ी के बारे में भी इंफॉर्मेशन का टेस्ट लिया और ड्राइविंग का भी आपने डेमोस्ट्रेशन भी ली और सारी चीज़ें लेकर, मतलब आपने जो जो चीज़ें आपने सेलेक्ट की ये चीज़ें लेनी चाहिए मुझे, ठीक है, तो अगर आपने वो सारी चीज़ें लेकर आपने टेस्ट लिया है, उसके बाद डिसीजन लिया है, तो ऑन ग्राउंड जब आप उसको ड्राइविंग करा रहे हैं तो उसका मतलब है वो कम गलतियाँ कर रहा है और वो सही तरीके से जो है वो आपके रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल कर रहा है। अगर आपने जो टेस्ट लिया उसमें आपने बहुत सी मेजर चीज़ें जो है वो आपने इंक्लूड नहीं की, ठीक है, तो हो सकता है कि वहाँ पे वो परफॉर्म टेस्ट में तो हाई कर ले मगर ऑन ग्राउंड जो है वो उस लेवल की वो परफॉर्मेंस ना दिखा सके। तो अगर टेस्ट की परफॉर्मेंस जो है वो ऑन ग्राउंड जो है प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस से मैच नहीं कर रही है, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो टेस्ट है वो क्राइटेरियन वैलिडिटी पे लो है, ठीक है। तो क्राइटेरियन वैलिडिटी तब इस्टेब्लिश होगी जब आपके टेस्ट के स्कोर जो है वो आपके परफॉर्मेंस के स्कोर के साथ मैच करते हैं। ये बात समझ में आ गई है? हाथ खड़ा करें जो कहता है, जो बोलना चाहता है कि क्राइटेरियन वैलिडिटी का मैंने बताया कि क्राइटेरियन वैलिडिटी ये है कि आपके टेस्ट के स्कोर जो है वो आपकी जॉब के ऊपर परफॉर्मेंस के स्कोर्स के साथ भी मैच करते हैं, सही है। मिसाल के तौर पर हम कहते हैं कि एंट्री टेस्ट हम लेते हैं ना यूनिवर्सिटी में, तो
तो एंट्री टेस्ट में जो हाई परफॉर्म करता है तो आया वो ऑन ग्राउंड जो है वो भी जाके उस जॉब पे भी या कोर्स में भी वो हाई परफॉर्म करता है या नहीं करता, ठीक है। या दूसरे अल्फाज में हमारी डिग्री बिजनेस डिग्री के है, उस डिग्री में जो लोग जो है वो अच्छे CGPA लेते हैं तो आया वो जब जॉब में जाते हैं तो वहाँ पे भी अच्छा परफॉर्म कर रहे होते हैं या नहीं कर रहे होते, ठीक है। अगर वो नहीं कर रहे इसका मतलब है कि हमारी डिग्री की जो टेस्टिंग का पूरा सिस्टम है उसकी जो क्राइटेरिया एंड वैलिडिटी जो है वो क्वेश्चनेबल है, ये क्राइटेरिया एंड वैलिडिटी, ठीक है। और उसका ये अगर उसमें डिफरेंस आ रहा है तो उसका मतलब ये है कि या तो टेस्ट के स्कोर जो है वो क्या है कि लोगों ने जो है ना वो बहुत ही लीनियंट रखे होते हैं जब, तो फिर टेस्ट के स्कोर जो है वो उसको बंदे की परफॉर्मेंस के स्कोर को सही से रिप्रेजेंट नहीं कर रहे होते। अच्छा अभी ये दो मिनट जो है रहते हैं, हम एक नेक्स्ट टॉपिक जो है वो डिस्कस करते हैं, उसके बाद जैसे ये खत्म होगा तो फिर हम दोबारा जो है वो करेंगे। सेकंड जो टाइप है वो है कंटेंट वैलिडिटी का, और कंटेंट वैलिडिटी क्या है, टेस्ट दैट इज कंटेंट वैलिड इज वन दैट कंटेन्स अ फेयर सैंपल ऑफ द टास्क एंड स्किल्स एक्चुअली नीडेड फॉर द जॉब इन क्वेश्चन। डू द टेस्ट क्वेश्चन दिस कोर्स रिलेट टू द ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट टॉपिक्स is taking an HR course the same as a doing HR. So content validity refers to the validity of the content which is being taught to you. Okay. So if we are discussing at this time, this lecture is related to the subject of recruitment selection. The content we are discussing is relevant to the recruitment selection or not? If the content which are, we are discussing, it relates to the recruitment and selection as the human resource management, it means our today's course or today's lecture is content valid. If we are discussing something else other than the recruitment and selection in the HRM, it means our lecture is not content valid. Okay, so this is the same question in the test. अगर आप जिस चीज का टेस्ट ले रहे हैं तो कंटेंट या क्वेश्चन के जो आइटम्स हैं या जो क्वेश्चंस हैं उसके वो भी उसके साथ मैच करते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप किसी बंदे की पर्सनैलिटी टेस्ट कर रहे हैं तो आपके क्वेश्चन पर्सनैलिटी से रिलेटेड हों, अगर आप बिहेवियर टेस्ट कर रहे हैं तो आपके क्वेश्चन बिहेवियर से रिलेटेड हों, अगर आप एटीट्यूड जो है वो टेस्ट कर रहे हैं तो आपके क्वेश्चन जो है वो एटीट्यूड से जो है वो रिलेवेंट हों, अगर आप इमोशंस को जो है वो मेजर कर रहे हैं तो आपके जो क्वेश्चंस हैं वो भी इमोशंस को। अच्छा इकड़े बंदे जॉब टेस्ट स्कोर लाइस उठा खाए हैं, ठीक है ठीक है, आई उनके जॉब परफॉर्मेंस सुठी ना है, ओके okay. तपो इन जो को एम्प्लॉय है उन जी तो मिस्टेक ना है ना, चलो कर उन तो पंजे स्कोर लाइस उठा खाया है पर उन सा उन टेस्ट जका हुई उन में ओड़ा क्वेश्चंस होया ही ना जॉब से रिलेटेड, बट जका उनके अचन पे वो क्वेश्चंस होया तपो इन में गलती बंदे जी तो ना है आई उनके तो असा फायर ना था कर सकौ ना ना वी आर नॉट डिस्कसिंग अबाउट द फायरिंग दैट पर्सन और वी आर नॉट डिस्कसिंग अबाउट द पुटिंग द ब्लेम ऑन ऑन द पर्सन, बट यू हैव वेरी मच राइटली सेड दैट इफ दैट पर्सन हैज स्कोर हाई ऑन अ पर्टिकुलर टेस्ट जस्ट बिकॉज दैट इंस्ट्रूमेंट और दैट टेस्ट कंटेन द sample of the questions which are very much easy or which are very much relevant to that person, okay. So the one condition might be that those questions which were so easy but were not related to original performance criteria, okay. मतलब एक बंदे ने आपसे आपने उनसे क्वेश्चन पूछे और वो बड़े इजी क्वेश्चन उसको लगे क्योंकि उसकी फील्ड के साथ वो मैच करते थे, मगर वो क्वेश्चन जो है एक बंदे की फील्ड के साथ वो मैच कर रहे थे या उसके जो है वो कर रहे थे मगर जो जॉब परफॉर्मेंस का जो एनवायरनमेंट है वहां से मैच नहीं कर रहे थे, सही है। तो वहां जब वो मैच नहीं कर रहे थे तो एक बंदे ने टेस्ट पे स्कोर तो हाई लिया मगर उसकी परफॉर्मेंस पे स्कोर उसका हाई नहीं है, तो अब ये है कि प्रॉब्लम उस बंदे की यकीनन नहीं है मगर प्रॉब्लम जो है वो किसमें है, किसमें प्रॉब्लम है, ऑर्गेनाइजेशन में नहीं मगर प्रॉब्लम किसमें है, उस टेस्ट में, टेस्ट में, ठीक है, जो टेस्ट आपने डेवलप किया है। तो इसका मतलब ये है कि वो टेस्ट जो है वो क्राइटेरियन वैलिड नहीं है, ठीक है, उसकी क्राइटेरियन वैलिडिटी जो है वो लो है, बात समझ आ रही है। यानी बंदा वहाँ पे हाई स्कोर कर रहा है मगर वो ऑन ग्राउंड हाई स्कोर नहीं कर रहा है, इसका मतलब ये है कि आपने कुछ क्वेश्चन ऐसे थे
जो कि मिस कर दिए, जो कि उस जॉब के कॉन्टेक्स्ट के साथ जो है वो रिलेटेड होने चाहिए थे। बात समझ आ रही है? तो इसका मतलब ये हुआ, तो अभी यहाँ पे आपको बिल्कुल आसानी से बात समझ में आ गई कि आप जो है वो जब आप टेस्ट डेवलप करें तो टेस्ट जो है वो, क्योंकि हम टेस्ट क्यों ले रहे हैं, हम टेस्ट इसलिए ले रहे हैं कि जो हम एम्प्लॉय सिलेक्ट करें उसकी परफॉर्मेंस अच्छी हो, ठीक है। और हमें इससे भी पहले क्या होता है कि हमें, हमारे पास जो ना ऑर्गेनाइजेशन में, हम कहते हैं ना ऑर्गेनाइजेशन जो है, ऑर्गेनाइजेशन आर कम्पोज ऑफ द एम्प्लॉयज, नो, बट ऑर्गेनाइजेशन आर कम्पोज ऑफ पर्टिकुलर टास्क, ठीक है। हमें ऑर्गेनाइजेशन हम क्यों बनाते हैं कि वहाँ हम कुछ टास्क जो है वो हम कोऑर्डिनेटेड तरीके से और बेहतर तरीके से कर सकें, ठीक है। क्योंकि ये कैंपस क्यों बना, कैंपस का बुनियादी काम था कि टीचिंग करना, सही है। तो यहाँ पे टीचर्स नहीं रहते, यहाँ टीचिंग होती है, ठीक है। तो हमें टीचर्स इसलिए चाहिए ताकि टीचिंग अच्छी हो, अच्छे टीचर्स क्यों चाहिए, टीचिंग अच्छी हो, तो टीचिंग इज अ टास्क, राइट। तो टीचिंग के लिए हमें अच्छी टीचिंग का टास्क जो है वो हम फुलफिल करना चाहते हैं, तो हमें अच्छे टीचर्स चाहिए। तो उसके लिए अच्छे टीचर्स सिलेक्ट करने के लिए हमें पता होना चाहिए कि अच्छी टीचिंग के लिए कौन से स्किल्स होने चाहिए, ठीक है। उसमें फिर वो जो स्किल्स हैं वो हम जो प्रोस्पेक्टिव कैंडिडेट्स हैं टीचर्स के लिए उनमें से वो चेक करें। तो हो सकता है बाद का हम क्या करते हैं, बाद का हम जो है हम टीचर सेलेक्ट कर रहे हैं, हमने सिर्फ उसकी डिग्री देखी, हमने सिर्फ उसका जो है वो पोस्चर देखा और हमने उसका कॉन्फिडेंस लेवल चेक किया, हमने ये नहीं चेक किया कि उस बंदे की इमोशनल स्टेबिलिटी क्या है, उस बंदे के एथिकल बैकग्राउंड क्या है या उसकी और बहुत सी चीज़ें क्या हैं, ठीक है। क्योंकि जब यहाँ आता है तो वो बंदा जो है वो उस तरीके से सेफ हार्मोनल परफॉर्म नहीं कर पाता, या बहुत से और परफॉर्मेंस क्राइटेरियाज हैं उसके ऊपर वो पूरा नहीं होता, तो फिर हम कहते हैं यार ये तो प्रॉब्लम हो गई। तो बात ये होती है कि जब आप क्योंकि मैंने कहा ना कि आपका जोर किस पे होना चाहिए, टास्क पे होना चाहिए ना, कि ये टास्क के क्या करेक्टरिस्टिक्स है, तो फिर टास्क के करेक्टर्स को मद्देनजर रखते हुए आपने एम्प्लॉय जो कैंडिडेट है उसको आपने मैच करना है कि जी ये जो रिक्वायरमेंट है टास्क की या जो एट्रीब्यूट्स है उसकी, उसके लिए जो आपकी स्पेसिफिकेशन आपने जॉब की रखी हुई है वो आप एम्प्लॉयज में चेक करें, वो लोगों में है तो फिर आप उनको सिलेक्ट कर लें, ठीक है। तो फिर जो उनके मुताबिक आप सिलेक्शन का जो इंस्ट्रूमेंट डेवलप करेंगे तो फिर वो क्राइटेरिया वैलिड होगा, क्योंकि उस पर जिस बंदे ने मतलब एक हाई स्कोर लिया तो यकीनन उसकी परफॉर्मेंस का स्कोर भी हाई होगा, ठीक है। ये बात समझ में आ गई जी? ओके, वेलकम। तो सेकंड पॉइंट कंटेंट वैलिड का था, वो इजी था कि कंटेंट वैलिड वो है कि जो आपका जो टेस्ट का जो आइटम्स हैं, जो इंस्ट्रूमेंट हैं, जो क्वेश्चन हैं, जो मटेरियल उसके अंदर मौजूद है और वो बिल्कुल उस फेयर सैंपल को रिप्रेजेंट करता हूँ। कुछ वेबसाइट्स यहाँ पे मैं आपको शेयर करना चाहूँगा कि जो मुख्तलिफ किस्म के टेस्टिंग प्रोग्राम्स जो हैं वो वहाँ पे दिए होते हैं, आप उनकी वेबसाइट को ज़रूर विज़िट करें और उसको आप चेक करें कि किस किस्म के जो हैं वो होते हैं। मिसाल तो ये HR गाइड का एक वेबसाइट है, देखना कि ये पुरानी लिंक है शायद कुछ चल रहे हों, या तो ये कुछ वेबसाइट्स हैं आप ये इसको ज़रूर ETS का चेक करें, ठीक है। और एक और वेबसाइट है आप बेशक नोट कर लें, www.mindgarden.com, ठीक है। ये कुछ रिसर्च रिलेटेड स्किल्स और कुछ और भी मुख्तलिफ किस्म के हमारे जो एटीट्यूड बिहेवियर और लीडरशिप और उस किस्म के पर्सनैलिटी टेस्ट वगैरह के लिए जो है वो वहाँ पे इंस्ट्रूमेंट्स मौजूद होते हैं, तो आप वहाँ पे उनके जो है वो चीज़ें विजिट कर सकते हैं, ठीक है। आप चेक करें कि किस किस्म के टेस्ट जो है वो दिए जाते हैं और किस तरह डेवलप किए जाते हैं। अच्छा, हम आगे आते हैं हाउ टू वैलिडेट अ टेस्ट, सही है। तो पहले जो हम डिस्कस करके आए थे कि जी टेस्ट को रिलायबिलिटी या उसकी वैलिडिटी कैसे चेक करते हैं, तो हमें यहाँ पे भी जो बात है, जो प्रोसीजर है वो हमें चेक करना है। जो सबसे फर्स्ट प्रोसीजर है या स्टेप है वो है टू एनालाइज अ जॉब, ठीक है। अब जॉब एनालिसिस में क्या होता है कि हमने दो जो है वो एस्पेक्ट्स देखते होते हैं, एक कि प्रेडिक्टर क्या है और क्राइटेरियन क्या है, ठीक है। प्रेडिक्टर क्या होता है कि जॉब स्पेसिफिकेशन उसका प्रेडिक्टर है, यानी कि जॉब स्पेसिफिकेशन हम क्या देखते हैं, नॉलेज, स्किल्स, एटीट्यूड एंड बिहेवियर्स, ओके, और मोटिवेशंस और इस तरह की जो चीज़ें हम देख करते हैं। तो जॉब स्पेसिफिकेशन हम जो जॉब एनालिसिस हमने किया, उस जॉब एनालिसिस में हमने दो उसके आउटकम होते हैं ना, जॉब डिस्क्रिप्शन और जॉब स्पेसिफिकेशन। तो जॉब स्पेसिफिकेशन में आप ह्यूमन रिक्वायरमेंट ऑफ जॉब नोट करते हैं कि कौन सी है,
ठीक है, तो पहले तो आप वो चेक करते हैं कि ये आपका प्रेडिक्टर है। क्राइटेरियन क्या होता है कि जी क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव मेजर्स ऑफ द जॉब सक्सेस, तो पहले आप चेक करते हैं कि जो आप कैंडिडेट सेलेक्ट करना चाहते हैं उसमें ये चीज़ें होनी चाहिए। मिसाल के तौर पर उसकी एजुकेशन रिक्वायरमेंट क्या हो, उसकी फिजिकल रिक्वायरमेंट क्या हो, उसकी मेंटल रिक्वायरमेंट क्या हो, उसकी इमोशनल रिक्वायरमेंट्स क्या हो, ठीक है, और उसकी जो स्किल लेवल क्या होनी चाहिए, उसके पर्सनैलिटी के हवाले से कौन से जो है वो रिक्वायरमेंट है, ये सारी चीज़ें आप पहले एक लिस्ट जो है वो बनाते हैं और उसको आप जॉब स्पेसिफिकेशन का नाम देते हैं। तो वो जॉब स्पेसिफिकेशन के मुताबिक आप उन लोगों को सिलेक्ट करते हो, ठीक है। फिर आप दूसरा जो प्रोसीजर है वो ये है कि आप सिलेक्ट करने के बाद आप देखते हैं कि एक बंदा जब जॉब पे ज्वाइन करता है तो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद आप उसकी जो है वो जॉब सक्सेस को मेजर करते हैं। तो जॉब सक्सेस को मेजर करने के लिए भी दो आपके पास जो है वो टूल्स हैं, क्वान्टिटेटिव मेजरमेंट और क्वालिटेटिव मेजरमेंट, ठीक है। क्वान्टिटेटिव मेजरमेंट ये है कि उसकी परफॉर्मेंस इन क्वान्टिटेटिव टर्म्स, ठीक है। मिसाल के तौर पर एक टीचर है तो उस टीचर ने कितना घंटा वो पढ़ाया, कितने कोर्सेज वो लिया है, ठीक है, और कितना उसने जो है वो टाइम जो है वो अपने टीचिंग को दिया, ठीक है। क्वालिटेटिव सब्जेक्टिव असेसमेंट है कि वो किस तरीके से लिया, और उसमें हम कस्टमर सेटिस्फेक्शन को भी देखते हैं, लोगों की सेटिस्फेक्शन को भी देखते हैं, और उसकी टीचिंग के टाइम पीरियड के अलावा जो है और उसकी क्वालिटी को चेक करते हैं, उसके एटीट्यूड बिहेवियर को चेक करते हैं, ठीक है। देखें एक टीचर जो है वो उनको आप सिर्फ इसके लिए नहीं चेक करते कि वो आपको पढ़ाता कैसा है, मगर उसको अलावा आप वही भी देखते हैं कि वो आपके साथ वैसे डील कैसे करता है, ठीक है, कि आपको वो कितना कर्टिस है, कितना आपको रेस्पेक्ट करता है, कितना आपके लिए वो हेल्पफुल है, कितना वो आपको जो है वो सपोर्टिव है, ये सारी चीज़ें हम चेक करते हैं ना। ये क्वालिटी टू मेजरमेंट्स भी होती है, ठीक है, आपकी हर बंदे की अपनी जो है वो एवोल्यूशन उसके लिए क्या है, आप एक रैंकिंग देते हैं, ये क्वान्टिटी टू क्वालिटी टू मेजर्स हैं जो आप एक बंदे की जो है जॉब सक्सेस को चेक करते हो। तो इसका मतलब ये है कि आपने जो क्राइटेरिया चेक किए उस क्राइटेरिया को अगर वो मैच करते हैं या नहीं करते, सबसे पहले आप ये चीज़ें आइडेंटिफाई करते हैं। फिर आप टेस्ट को चूज करते हैं कि कौन से टेस्ट आपने यूज़ करने हैं, उसके लिए आपके पास दो ऑप्शन मौजूद हैं, या आप टेस्ट बैटरी लेते हैं या सिंगल टेस्ट यूज करते हैं, ठीक है। टेस्ट बैटरी से बनाती है एक मुख्य किस्म के टेस्ट का एक सेट ले लेते हैं, या आप कोई एक सिंगल टेस्ट यूज करते हैं, ये आपके ऊपर है। तीसरा फिर आप क्या करते हैं कि आप उस टेस्ट को एडमिनिस्टर करते हैं, यानी आप उस टेस्ट को यानी कि अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो उसके भी दो जो है वो प्रोसीजर होते हैं कि एक कॉन्करेंट वैलिडेशन और दूसरा प्रेडिक्टिव वैलिडेशन। कॉन्करेंट वैलिडेशन का क्या है कि जी करंट एम्प्लॉइज का स्कोर आपके करंट परफॉर्मेंस के साथ मैच करते हो, ठीक है, यानी आपने एम्प्लॉइज का टेस्ट लिया और उसी टाइम पीरियड में आपने उनकी जो है वो परफॉर्मेंस भी मेजर की, ठीक है। यानी अगर आप एक क्वेश्चन जो है वो फ्लोट करते हैं और लोगों से पूछते हैं कि जी ये बंदा जो है वो इसकी ये स्किल कैसे हैं, इसके अंदर जो लीडरशिप स्किल कैसे हैं, इसके अंदर जो कम्युनिकेशन स्किल कैसे हैं, इसके अंदर जो है वो ये पर्सनलिटी के जो है वो के डायमेंशन के हिसाब से इसका स्कोर क्या है, ये सारी चीज़ें चेक करते हैं। और साथ में आप उसी से या उसके सुपरवाइजर से या उनके पीयर से या उनके कस्टमर से उनकी परफॉर्मेंस के बारे में भी एवोल्यूशन लेते हैं। एक ही टाइम पे आपने वो चीज़ें चेक की हैं तो आप इसका मतलब है ये कॉन्करेंट वैलिडेशन का कॉन्सेप्ट है। प्रेडिक्टिव वैलिडेशन क्या है कि आप एक बंदे के जो है वो टेस्ट ले लें अभी प्रेडिक्टर्स के अभी ले लें और एक टाइम पीरियड के बाद जो है आप आउटकम के जो है या उसकी जो क्राइटेरिया उसकी आप टेस्ट ले लें। मिसाल के तौर पर अगर मैं अभी जो है वो चेक करता हूँ, अगर आप अगर हमारी यूनिवर्सिटी ये चेक करें कि हम जो ऑनलाइन टीचिंग की तरफ जा रहे हैं तो हमारे जो टीचर्स हैं वो इस कंप्यूटर के साथ जो है वो किस तरह जो है वो मतलब कंप्यूटर के और इस टेक्नोलॉजी और आईटी टेक्नोलॉजी के साथ वो उसके साथ स्किल लेवल पे कितने हाई है, ठीक है। अगर जो टीचर इस टेक्नोलॉजी के साथ ज़्यादा वेल वर्स्ड है और ज़्यादा जो है वो उसको कंट्रोल है और ज़्यादा स्किलफुल है, यकीनन उसकी जो परफॉर्मेंस होगी वो ज़्यादा बेहतर होगी, ठीक है। तो अगर अभी आप उनके ये प्रेडिक्टर्स की जो है वो टेस्ट लें और साथ में ही उसी दौरान उसी टाइम पीरियड में हम जो है वो उनकी मतलब कि जॉब सक्सेस की जो है वो टेस्ट ले लें तो ये कॉन्करेंट वैलिडेशन है। अगर हम इसमें एक गैप ले आए टाइम पीरियड के बाद ले आए, यानी कि आप सेमेस्टर के एंड पे जो है वो लोगों की हम स्कोर देखेंगे, आया उन लोगों ने किस तरीके का स्कोर लिया, अगर एक टीचर ने ऑनलाइन टीचिंग की मेथडोलॉजी यूज की तो उनका लोगों के स्टूडेंट्स के स्कोर पे क्या फर्क पड़ा, तो वो प्रेडिक्टिव वैलिडेशन होती है, ठीक है।
तो ये एक जस्ट टाइम का एक होता है, हमारे यहाँ हम रिसर्च टर्म में कहते हैं एक क्रॉस सेक्शनल स्टडीज, और दूसरा जो है वो क्या नाम है लॉन्गिट्यूडनल स्टडीज होती है, जिसमें टाइम पीरियड के गैप के बाद दोबारा जो है वो आप चेक करते हैं। नंबर फोर है रिले ट्रेस स्कोर एंड क्राइटेरिया, ठीक है, और हम उसको किस तरह रिलेट करते हैं, उसमें हम जो है वो या तो कोरिलेशन एनालिसिस करते हैं, ठीक है, कुछ स्टैटिस्टिकल टेस्ट अप जो है वो हम अप्लाई करते हैं, जिसके अंदर हम चेक करते हैं कि आया लोगों के जो एक्चुअल स्कोर है टेस्ट के वो एक्चुअल परफॉर्मेंस के साथ किस तरह कोरिलेट करते हैं, ठीक है। और फिर स्टेप फाइव में हम क्रॉस वैलिडेट एंड रीवैलिडेट, यानी स्टेप थ्री और फोर को हम दोबारा मुख्तलिफ सैंपल्स के ऊपर जो है वो ट्राई करते हैं। तो उसके बाद फिर हम ये चेक करते हैं कि जो वो जो आइटम है, वो जो टूल है या जो टेस्टिंग टूल है वो ज़्यादा वैलिड है, ठीक है। तो आप कोई यूँ इसकी एग्जांपल दे दें कि देखें जो टेस्टिंग की बॉडीज़ हैं, ये क्योंकि आपने देखा होगा कि मुख्तलिफ किस्म के वो टेस्ट जो है वो ले रहे होते हैं, ठीक है, तो वो किस तरीके से ये लोग टेस्ट यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये जो टेस्टिंग बॉडीज़ हैं और मुख्तलिफ किस्म के टेस्ट जो है वो ये लोग यूज़ करते हैं, तो यकीनन उन टेस्ट जो ये जिस तरीके से डेवलप करते हैं तो उनको ये मुख्तलिफ वक्त के साथ साथ जो है वो वैलिडेट करते रहते हैं, ठीक है, उनको चेक करते रहते हैं। हालांकि इस लेवल पे हमारे यहाँ हाँ अभी भी काफ़ी गैप्स मौजूद हैं। मिसाल के तौर पर अगर हम चेक करें कि जी हमारे जो लोग हैं उन्होंने जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हैं उसमें जनाब बड़ा उन्होंने स्कोर लिए हुए, मगर ऑन ग्राउंड जो है वो जब सिचुएशन आती है तो उनकी परफॉर्मेंस जो है वो उसके ऊपर क्वेश्चन आ जाते हैं। तो हमें इन चीज़ों की सख्त ज़रूरत है कि उनको क्रॉस वैलिडेट और रीवैलिडेट करें कि आया क्या प्रॉब्लम्स हैं, कि वो लोग जो है वो आया के बाद में जो कंस्ट्रक्शन जो फैक्टर्स हैं वो उसके पर असरअंदाज होते हैं, या अभी क्योंकि बाद में उन लोगों के कभी टेस्ट नहीं हुए कि आया वो कोई इसमें टेस्टिंग में इशू है या बाद के कंस्ट्रक्शन जो है वो प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, तो क्या है ये एक प्रोसीजर जो है वो बेसिकली मुख्तलिफ हवालों से हम ऐसे बात का सोचते रहते हैं कि इस तरह की चीज़ें जो है वो ज़रूर होनी चाहिए, जिसमें चेक हो कि लोग जो हैं क्यों इस तरह की प्रॉब्लम का जो है उसका। टेस्टिंग प्रोग्राम की कुछ गाइडलाइंस हैं और उसको हमें ज़रूर जो है वो फॉलो करना चाहिए कि ये जो टेस्ट हैं इनको हमें क्या करना चाहिए, एज ए सप्लीमेंट यूज़ करना चाहिए, ठीक है। और सप्लीमेंट से बात यह है कि एक यकीनन हम जो है सिर्फ इन्हीं के ऊपर कम्प्लीटली रिलाई नहीं कर सकते, ठीक है, सिचुएशन जो है चीज़ें वेरी करती हैं, बाद बाद हमें कुछ और चीज़ें भी इसके साथ ऐड करनी पड़ती हैं। फिर टेस्ट हम वो यूज़ करें जो वैलिडेटेड हो, ठीक है, पहले से रिलायबल और वैलिडेटेड टेस्ट जो है वो हमें यूज़ करना चाहिए, ठीक है। उसके बाद टेस्टिंग एंड सिलेक्शन के प्रोग्राम को हमें मॉनिटर करते रहना चाहिए, क्योंकि हम ये नहीं कह सकते हैं कि एक जो टाइप ऑफ टेस्ट जो है वो इस टाइम पीरियड में अगर वैलिड है तो वो अगले हर टाइम पीरियड के लिए वो वैलिड होगा, ये नहीं है। रिकरिंग चेंजेस आ रही है, ठीक है, चीज़ों में तब्दीलियां आ रही हैं, तो डायनेमिज्म है, चेंज इज ओनली थिंग व्हिच इज परमानेंट इन द ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, तो एडेप्टेबिलिटी का कॉन्सेप्ट है, डायनेमिज्म है, तो इस वजह से हमें जो है वो इसको मॉनिटर करते रहना चाहिए, इसको अपडेट करते रहना चाहिए और हमें इसको रिफाइन करते रहना चाहिए, ठीक है। और रिकॉर्ड्स जो है वो हमें मेंटेन करने चाहिए, एक्यूरेट रिकॉर्ड्स हमें टेस्टिंग के मेंटेन करने पड़ते हैं, ताकि कल कोई लीगल कोई इसमें एप्लीकेशन हो तो उसके लिए हमें जो है वो उसको फुलफिल करना पड़े, या जो है वो हम माजी के रिकॉर्ड पे कोई चीज़ चेक करना चाहें देखना चाहें तो कर सकें। और एक चीज़ ये है कि एक जो सर्टिफाइड साइकोलॉजिस्ट हैं उनको उनकी खिदमत लेनी चाहिए। साइकोलॉजी में देखें कि मुख्तलिफ किस्म के डायमेंशन हैं, ये क्या नाम है, स्पेशलाइजेशन होती हैं, और उनमें कुछ लोग जो है वो टेस्टिंग के स्पेशलिस्ट होते हैं, उन्हें पता होता है कि मुख्तलिफ किस्म के जो साइकोलॉजिकल टेस्ट है उसको किस तरह वैलिडेट और रीवैलिडेट किया जाता है, तो उन लोगों की सर्विसेज जो है वो ऑर्गेनाइजेशन को लेनी चाहिए टेस्टिंग एंड सिलेक्शन कोर्स के अंदर, ठीक है। और यकीनन मतलब जिस तरह हमने कहा कि सारी चीज़ें कि टेस्ट का कॉन्टेंट क्या है, रिलायबिलिटी क्या है, सारी चीज़ें जो है वो अपनी जगह पर मौजूद है, मगर टेस्ट की जो कंडीशन है ये भी ज़रूर असरदार होती है, ठीक है, कि जिस एनवायरनमेंट के अंदर जो है वो टेस्ट लिया जा रहा है अब वो जो है वो ज़रूर मतलब वो करता है। मिसाल के तौर पर अगर आप टेस्ट ऐसे एनवायरनमेंट में ले रहे हैं जहाँ पे जो है वो मतलब धूप है, गर्मी है, और इस तरह के किसी लोग जो हैं वो अनकंफर्टेबल हैं, तो वो भी यकीनन उनके ऊपर जो असर डालता है। मिसाल के तौर पर एक कैंडिडेट को आपने बुलाया, आपने दिया टाइम 9 बजे का और उसका आपने टेस्ट लिया 4 बजे,
ठीक है, 9 से 4 बजे तक वो धूप में इंतजार करता रहा, तो 4 बजे के बाद यकीनन उसकी परफॉर्मेंस हैम्पर होगी, तो वो उसका जो स्कोर है टेस्ट के ऊपर स्कोर जो है वो उसकी परफॉर्मेंस के स्कोर के ऊपर मैच नहीं करेगा, ठीक है। या आपने एक इस तरह का टेस्ट लिया है जिसमें लोगों ने चीटिंग किया या उस तरह की चीज़ें की है, तो वो भी जो स्कोर है वो भी फिर उस तरह से लाइबल नहीं होंगे। या आपने जो है वो इस तरह के जो है वो सॉफ्टवेयर वगैरह यूज़ किए हैं या कंप्यूटर या इस तरह का एनवायरनमेंट यूज़ किया जिससे लोग जो है वो बुनियादी तौर पर जो है वो अवेलेबल नहीं है, तो भी उन लोगों की जो है वो मतलब वो टेस्ट का स्कोर जो है वो परफॉर्मेंस के स्कोर सामने से निकला। मैं यहाँ पे अगेन ड्राइवर्स की एग्जाम्पल दूंगा कि यहाँ पे अभी जो है लाइसेंस रिन्यू करते हैं, ठीक है, तो ये यहाँ सिस्टम है, वहाँ पे बंदों को बिठाते हैं कि कंप्यूटर के ऊपर जी या आप आके आके टेस्ट जो है वो फिल करो, ठीक है। अब जो पुराने ड्राइवर हैं जो इतने ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, मगर वो ड्राइविंग के हिसाब से वो अच्छे हैं, उनको मतलब उनकी हर हवाले से ड्राइविंग ठीक है, मगर वो क्योंकि कंप्यूटर के ऊपर जो है वो चीज़ों को नहीं पढ़ सकते नहीं कर सकते, तो अगर आप उसको असिस्ट नहीं करोगे और अगर आप उसको मतलब गाइड नहीं करोगे तो वो अगर आपको ये लाओ जी ये कंप्यूटर और इसके ऊपर आप टेस्ट फिल करके तो यकीनन वो उसको फिल नहीं कर पाएंगे। तो कहने का मकसद यह है कि जो टेस्टिंग कंडीशन है उन्हें भी हमें मैनेज करना पड़े ताकि वो चीज़ें जो है वो असरअंदाज ना हो ओवरऑल, ठीक है। और अगेन जिस तरह हमने पहले बात की कि ये जो वैलिडेशन का प्रोसेस है वो हमें दोहराते रहना चाहिए, ठीक है, हर बार उसको हमें रिपीट करते रहना चाहिए, पीरियोडिकली हम इसको जो है वो टेस्ट करते रहें और वैलिडेट करते रहें। और जो नेक्स्ट जो इम्पॉर्टेंट चीज़ जिस तरह हम पहले भी डिस्कस करते आए कि वो है इक्वल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी एस्पेक्ट्स ऑफ टेस्टिंग, ठीक है। टेस्टिंग के अंदर जो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है टू मेंटेन द फेयरनेस एंड इक्विटी, ठीक है, टू अवॉइड द डिस्क्रिमिनेटिंग प्रैक्टिसेस, ठीक है। तो इक्वल एम्प्लॉयमेंट जो है वो ये रूल जो है वो ये जो लॉस है उनको आपने ख्याल रखना चाहिए। तो एन ऑर्गेनाइजेशन मस्ट बी एबल टू प्रूव दैट ट्रेट्स आर रिलेटेड टू सक्सेस आर फेल्योर ऑन द जॉब, ठीक है। यानी एक चीज़ ये जरूर है कि आपको पता होना चाहिए कि वैलिडिटी के जो कॉन्सेप्ट हैं जिस तरह वो आप इंश्योर करने हैं कि आपके जो टेस्ट के स्कोर्स हैं और वो यकीनन इस लेवल के होने चाहिए कि जो टेस्ट पे हाई स्कोर लेगा वो जो है वो जॉब की सक्सेस और परफॉर्मेंस के ऊपर भी हाई स्कोर देगा, ठीक है। यानी कि वैलिडिटी के कॉन्सेप्ट सबसे पहले आपको इंश्योर करने पड़ेंगे। उसके बाद टेस्ट डोंट अनफेयरली डिस्क्रिमिनेट अगेंस्ट मिनॉरिटी और नॉन मिनॉरिटी सब्जेक्ट, ठीक है। डिस्प्लेट इम्पैक्ट का जो कॉन्सेप्ट है उसको आपने ज़रूर एड्रेस करना पड़ेगा कि ऐसा ना हो कि आप इस तरह के आपने टेस्ट लिए हुए जो कि मतलब लोगों को डिस्क्रिमिनेट करते हैं, यानी मिनॉरिटीज और नॉन मिनॉरिटीज के हवाले से। ये तो अमेरिकन कॉन्टेस्ट में बात हुई है, हमारे यहाँ भी देखें कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि कुछ लोगों को जो है वो एजुकेशन के ऊपर एक्सेस नहीं होती इतनी, तो वहाँ पर भी यानी कि अब जो है प्रॉब्लम जो है वो ये है कि आपका टेस्ट का ऐसा सिस्टम है कि वो मतलब सबके लिए एक फेयर सैम्पल होना चाहिए, ये नहीं है कि खास लेवल के लोगों के लिए बना हुआ हो। शायद तो हम अगर क्लास में एक टेस्ट बनाते हैं ना तो हम क्लास के अंदर भी देखेंगे कि हमारी क्लास के अंदर मुख्तलिफ लेवल के लोग बैठे होते हैं, मतलब अब कुछ स्टूडेंट हैं जो बिल्कुल हाई फाई स्टूडेंट होते हैं जिसको फतीन बच्चे कहते हैं, और कुछ जो है वो मीडिया कर होते हैं और कुछ जो है वो वीक होते हैं। तो हम अगर ऐसा क्वेश्चन एक ऐसा टेस्ट बनाएं जो कि सिर्फ हायर लेवल के स्टूडेंट को ही मतलब एड्रेस कर रहा है तो भी ये जो है वो ठीक नहीं है, ठीक है। यकीनन वो फिर जो थोड़े से जो अंडरस्टैंडिंग में लो हैं तो उनको डिसएडवांटेज में ले जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ क्या होती है कि हमें एक मीडिया का जो है वो टेस्ट बनाना पड़ेगा जो ये जो हमारी एक अंडरस्टैंडिंग के लेवल के हिसाब से जो एक ग्रुप्स बने हुए हैं हमारे क्लास के अंदर, तो उन तीनों को एड्रेस कर रहा हो, यानी कि किसी एक ग्रुप को फेवर कर रहा हो और दूसरे को डिसफेवर कर रहा हो, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो वो एक आप समझें कि आपका जो टेस्ट है आपका जो टेस्ट का इंस्ट्रूमेंट है वो एक फेयर रिप्रेजेंटेशन हो पूरे ग्रुप की, ठीक है। तो यहाँ पर भी हम अगर इस तरह के टेस्ट डेवलप करते हैं कि जो सिर्फ हाई फाई एजुकेटेड लोग जो हैं या जो अच्छे इदारों से पढ़े हुए हैं सिर्फ उन लोगों के लिए ही जो है वो ही उसके ऊपर हाई स्कूल ले लें, मगर जो लो के लोग हैं उनको बिल्कुल ही मतलब होना हो तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यानी आप डिस्क्रिमिनेट ना करें, ठीक है, मुख्तलिफ पर्सपेक्टिव में।
उसके अलावा ईओ गाइडलाइंस एंड लॉ ऑलवेज अप्लाई टू ऑल सिलेक्शन डिवाइसेस इंक्लूडिंग इंटरव्यू एप्लीकेशन एंड रेफरेंस. तो सिर्फ सिलेक्शन के ऊपर नहीं, ये टेस्टिंग के ऊपर नहीं, मगर और भी जो सिलेक्शन के डिवाइसेस हैं, इंटरव्यू वगैरह और एप्लीकेशन है, उनके ऊपर भी ये ऐसा अंदाज होता है. ठीक है, तो उसकी जो पूरी गाइडलाइंस है इस पूरे प्रोसीजर में, वो हमें फॉलो करनी पड़ेगी. एक चीज ये है कि अगर आप देख रहे हैं कि अगर ऐसी सिचुएशन है जिसके अंदर आपको कोई भी टेस्टिंग डिवाइस जो है अगर डिस्पैच इंपैक्ट क्रिएट कर रही है, तो फिर हमें अल्टरनेटिव्स की तरफ जाना पड़ेगा. ठीक है, यानी अगर एक ऐसा टेस्ट है जो कि आप समझते हैं कि वो जो है प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, तो फिर आप उसके लिए आप ये करेंगे दूसरे जो है वो टेस्ट लगा सकते हैं. इंस्टीट्यूट डिफरेंट वैलिड सिलेक्शन प्रोसीजर दैट डज नॉट हैव एन एडवर्स इंपैक्ट are show that the test is valid, in other words that it is a valid predictor of performing a job, monitor the selection test to see if it has a disparate impact. ye zarur cheeze dekhni padengi ki aap ye check kare ki aisa nahi hai ki aapke jo testing ka jo procedure hai wo disparate impact create kar raha hai, yani kuch logon ko zyada favor kar raha hai aur kuch jo groups hai unko favor nahi kar raha. agar sang cheeze hai to aap fir devices aur bhi jo hai wo use kar sakte hain टेस्टिंग के लिए. ठीक है, ताकि फिर आप इंश्योर आप कर सकें कि आपके जो टेस्टिंग का प्रोसीजर है वो डिस्क्रिमिनेटिव नहीं. ठीक है, मिसाल के तौर पर एक यहाँ पे एक सैंपल हमने टेस्ट कर लिया है एमआईटी का, और वो इसमें 5 क्वेश्चन हैं. फर्स्ट क्वेश्चन है यू लाइक अ लॉट एक्साइटमेंट इन योर लाइफ, आपने आंसर करना ये ऐसा नो में. दूसरा, एन एम्प्लॉई हु टेक्स इट इजी एट वर्क इज चीटिंग ऑन द एम्प्लॉयर्स. ठीक है, यानी परसेप्शन आपके हम मतलब कर रहे हैं, तो आया आप उसके ऊपर ऐसे नो में जवाब देते हैं. फिर यू आर अ कॉशियस पर्सन, यानी आप एक ऐसे आदमी हैं जो कि बड़े मोहतात होते हैं, आप उसके ऊपर ऐसा नो करें. इन द पास्ट 3 years यू हैव फाउंड योर सेल्फ इन शाउटिंग मैच एट द स्कूल और वर्क, यानी कोई आप मतलब 2-3 साल के अंदर जो है वो ऐसा है कि आप लोगों के साथ जो है वो बड़े आप शोर शराब एकता और बड़े लड़ाई झगड़े के इन्वायरमेंट में आ गए. और यू लाइक टू ड्राइव फास्ट जस्ट फॉर फन, अगर आपकी ऐसी कंडीशन है कि आप जो है ड्राइविंग के दौरान बड़ा फास्ट ड्राइविंग को जरा ज़्यादा पसंद करते हैं, तो इस तरह की चीज़ें हैं. तो अगर आप ये 5 क्वेश्चन जो है अगर हम लेते हैं, तो एक इंटरेस्टेड साइकोलॉजिस्ट है जॉन कैंप, उसने कहा है कि अगर ऐसा बंदा इसमें इस तरह आंसर दिए हैं कि जी नो यस यस नो नो 1 2 3 4 5 के हवाले से, ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि वो बंदा जो है इट इज स्टैटिस्टिकली लाइकली टू बी एब्सेंट लेस ऑफन, टू हैव फ्यूर ऑन द जॉब इंजरीज, एंड इफ द जॉब इन्वॉल्व ड्राइविंग टू हैव फ्यूर ऑन द जॉब ड्राइविंग एक्सीडेंट. एक्चुअली इसको ऑन द टेस्ट आर बेस्ड ऑन द आंसर्स ऑफ 130 क्वेश्चन, यानी इन्होंने एक 130 क्वेश्चन का एक जो है वो टेस्ट डेवलप किया है, और जिसके बाद आप अंदाजा कर सकते हैं कि ये बंदा जो है वो एब्सेंटीज़म पे कैसे होगा और एक्सीडेंट्स के हवाले से कैसा होगा. तो ये एक मतलब है कि मुख्तलिफ किस्म के टेस्ट जो है वो साइकोलॉजी डेवलप करते हैं, और जिनसे जो है वो हमें अंदाजा होता है कि किस किस्म के जो है वो ये चीज़ें होती हैं. ठीक है, और मैंने जिस तरह जो आपको वेबसाइट जो है वो रेफर की है www.mindgarden.com, तो उसके ऊपर मुख्तलिफ किस्म के टेस्ट वगैरह मौजूद हैं, आप चेक करें कि आपको वहाँ पे किस किस्म के टेस्ट जो है वो मैसर आते हैं, और एक दो आपको टेस्ट में शेयर करूँगा, क्लेम इस पर पुट करूँगा, आप चेक कर लीजिएगा कि उनके आपके सेल्फ असेसमेंट भी हम आपके लेंगे, तो आप चेक करें कि आपके जो है वो स्कोर जो है मतलब वेरिएबल्स पे किस तरह के आते हैं. ठीक है, सर ये थोड़ा रिपीट कर जो तो समझो, मैंने वॉइस वही थी. वो मैंने कहा कि एक वेबसाइट आपसे मैंने शेयर की थी www.mindgarden.com, ठीक है, और उस वेबसाइट पे आप जो है वो मुख्तलिफ किस्म के आपको टेस्ट वहाँ पे मिलेंगे, तो वो टेस्ट ज़रूर आप चेक कीजिएगा, और कुछ टेस्ट मैं भी आपसे शेयर करूँगा, तो उनके ऊपर आप अपनी पर्सनल जो है असेसमेंट आप करेंगे, आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से आप के क्या स्कोर्स हैं, और आके वो फ्यूचर में आपके लिए मतलब किस तरह रिलेट करेंगे, मतलब कुछ लीडरशिप से रिलेटेड जो है वो इसके स्केल में आपसे शेयर करूंगा. ठीक है,
यही बात थी जो समय में नहीं आई ना आपको? जी जी सर। अच्छा ठीक है। वैसे वॉइस आप तक सबको आ रही है प्रॉपर? मैं असल में टोन पता नहीं क्यों लो रखी हुई है। आवाज आ रही है सर? अच्छा ठीक है। अगेन ये जो है वो खत्म होगा टाइम के हिसाब से। ओके, यूजिंग टेस्ट एट वर्क। ओके, व्हाट आर द मेजर टाइप्स ऑफ द टेस्ट व्हिच आर यूज्ड बाय द एम्प्लॉयर्स? मतलब लिटरेचर सजेस्ट दैट 45% ऑफ द एम्प्लॉयर्स use test related to the basic skills. Okay, and 47% employers use the test related to the drugs use. Okay, and 33% of the employers use the psychological test. So these are different types of the test which are being used by the different employers. Okay, so basic skills test 45, drug test 47, and psychology 33%. Less overall testing now, but more testing is used in the specific job skills and work demands increase. Okay, so why we use testing? Because overall testing is very much important to know the people who are going to be hired have required set of skills. Because those skills which are demanded by the jobs and demanded by the tasks and conditions. Okay, so tests are also used to screen out bad and dishonest employees. Why the personality tests or psychological tests are used? Just because skills are not only thing which we need. We need behaviors as well. We need attitudes as well. We need the people who are high on the morals and high on the ethical grounds. Okay. We want to see that the people who are highly motivated and who are high on ambitions, we need to hire those people. Okay, so if your jobs require higher dedication and you have hired the person who is low on the ambitions and adventures, so that person may not be more suitable for you. And we also use testing to reduce the turnover by personality profiling. Okay, sometimes we see that what are the personality requirement for the job. Okay, because certain jobs are very much in need to have the employees who possess a certain level of the personality. Okay, misal ke taur par agar aap dekhen ke aapki jo frontline officers hai, उनमें कौन सी खूबी होनी चाहिए? वो लोग हैं जो कि कर्टिस हैं, ठीक है, वो लोग हैं जो कि वेलकमिंग है और सोशेबल है, ठीक है, या एक्स्ट्रोवर्ट है। जो इंट्रोवर्ट बंदा है और जो सिर्फ अपनी ज़ात के बंदा है, जो सेल्फ स्टीम पे लो है, तो वो बंदा जो है वो ज़्यादा किसी को ग्रीप नहीं कर पाएगा और वो ज़्यादा इंटरेक्ट नहीं कर पाएगा और ज़्यादा वो जो सिचुएशन को हैंडल नहीं कर पाएगा। और कस्टमर जो है वो मुख्तलिफ किस्म के आते हैं, सारे कस्टमर तो स्माइलिंग फेस के साथ नहीं आते, बाज का तो बड़े गुस्से में भी आते हैं लोग, ठीक है। तो वहाँ पे ऐसा बंदा हो जो बुर्दबार हो और वो ऐसा बंदा हो जो कि सही से जो है आपकी बात को अंडरस्टैंड करता हो और कर्टियस भी हो, कि हर गुस्से में भी और इमोशंस के ऊपर भी उसको कंट्रोल। इमोशनल स्टेबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट होती है फ्रंटलाइन ऑफिसर्स के साथ, कि ऐसा नहीं है कि एक बंदे ने गलत बात की और आपको गुस्सा आ गया, अब वहीं पर जनाब आपने लड़ाई शुरू कर दी, तो वो फिर बाद में पता चलेगा कि बंदे ने हमारे ने गलती कर दी है। ऑर्गेनाइजेशन वो कहते हैं जी कि कस्टमर्स को किसी भी तरीके से आपने क्या नाम है, या आप मुतमिन करें या उसे अवॉइड करें, ठीक है। हम कस्टमर से जंग करने के लिए नहीं बैठे हुए, हम तो कस्टमर्स को सर्व करने के लिए बैठे हुए, ठीक है। तो हमें ऐसे बंदे नहीं चाहिए कि जो हर वक्त जिनका हाथ गिरेबान तक जाता हो कस्टमर्स के, ठीक है। हम ऐसे बंदे चाहिए होते हैं जो कि लोगों को मुतमिन करें, ठीक है, या कम से कम उनको जो है वो, अगर आप एक मतलब बंदे को आप मुतमिन नहीं कर सकते तो कम से कम उसको जो है वो ऐसा भी ना, क्योंकि देखें लिटरेचर बताता है मार्केटिंग का कि एक डिससेटिस्फाइड कस्टमर जो है वो 11 बंदों को और बंदों को जाके ख़राब करता है, ठीक है। और एक सेटिस्फाइड कस्टमर ज़्यादा 3 बंदों को बताता है कि यार ये इदारा बड़ा अच्छा है, और जो डिससेटिस्फाइड हो वो 11 बंदों को बताता है, ठीक है।
ये एक इंतहाई इम्पोर्टेंट चीज है और आप फ्रंट लाइन पे जो है वो हमें ऐसे एम्प्लॉइज चाहिए, ऐसे एम्प्लॉइज हमें चाहिए जो के कर्टियस हों और जो के इमोशनली स्टेबल हों और जो के जो है वो मतलब सोशेबल हों और जो के क्या नाम इंटरपर्सनल हारमोनी को क्रिएट करने वाले हों, कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट के स्टाइल्स जो हैं उसके पर जो है वो मतलब है कि कॉन्फ्लिक्ट मैनेज करने वाले हों, ठीक है, और उसको रिजॉल्व करने वाले हों, ना कि वो क्रिएट करने वाले हों, ठीक है। तो इस तरह के हम बनते हैं, तो हम इस वजह से वो पर्सनैलिटी प्रोफाइलिंग में जॉब में करते हैं। तो अगर ऐसा बंदा आपने रख लिया जो उस सेट पर्सनैलिटी से मैच नहीं करता, तो वो फिर क्या करेगा, वो रोजाना डांट खाएगा कस्टमर्स की और रोजाना डांट खाएगा मैनेजर्स की, तो एकदम भाग जाएगा, ठीक है, या आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। तो इस वजह से फिर हमें टेस्टिंग और सिलेक्शन में इस तरह के एम्प्लॉई चाहिए होते हैं जो कि जॉब के कॉन्टेक्स्ट को मैच करते हैं, ठीक है। ये बात समझ में आ गई? सर, ड्रग टेस्ट अच्छा मतलब है जी, ड्रग टेस्ट, हाँ यस, ड्रग टेस्ट जो है बुनियादी तौर पर ये वहाँ पे हम लेते हैं, ड्रग टेस्ट मरा दिया कि एक के वो बंदा नशा यूज करता है या मुख्य किस्म के नशे वाले अद्वयात किस तरह की यूज करता है, तो ये वहाँ पे ड्रग टेस्ट होता है, ठीक है। और ये मुख्य किस्म का लिया जाता है, मिसाल ड्राइवर्स का लिया जाता है, पायलट्स का लिया जाता है कि वो शराब या नशे और चीज़ें अल्कोहल या इस तरह की जो मुख्य किस्म के ड्रग्स हैं वो उस तरह यूज करते हैं। हालांकि ड्रग टेस्ट जो है वो स्पोर्ट्स मैन का भी लिया जाता है, ठीक है, तो वो कुछ ऐसी दवाइयाँ होती हैं जो कि बंदे की एनर्जी को बढ़ाती हैं, डोप टेस्ट वगैरह जिसमें आपने कहा होगा, देखा होगा, सुना होगा ना, तो वो इस तरह की टेस्ट अगर वो लेके अगर एक बंदा रिंग में उतरता है अगर, तो वो भी इलीगल है, तो उनके भी ड्रग टेस्ट बड़ी फ्रीक्वेंट भी होते हैं, ठीक है। और यस, वी वर डिस्कसिंग द यूजेस ऑफ द टेस्टिंग एंड देन द पॉइंट इज, द क्वेश्चन इज, व्हाट आर द सोर्सेज ऑफ द टेस्ट, ओके। सो मेजर सोर्सेज ऑफ द टेस्ट आर द टेस्ट पब्लिशर्स, एज आई रेफर सम वेबसाइट टू यू हु पब्लिश डिफरेंट टेस्ट, okay, you can find out various states and some of these states are freely available, but majority of the states are paid, okay, so the organization need to pay in order to have an access over those states, and some organizations are also, some publishers are also providing free access to the researchers, academic researchers, to these states, okay. So as an academic researcher, you will be having the access to these tests in a limited quantity. Next, we discuss what is the computer interactive testing and what are the types of the computer interactive testing. So sometimes tests are conducted using the computer as well. So that this testing procedure is facilitated. So why these computers are used? Computers are used sometime in providing the testing for the bulk samples, okay? The specialized bulk sample tests are conducted using the computers. And sometimes the numerical ability tests are also conducted using computers, reading comprehension tests and a clerical comparing and the checking test. Okay, sometimes you use the test online. Say for example, you conduct a telephone pre-screening. It is a very widely used by nowadays मतलब ये जो बाहर, अगर आपको बाहर जाना है, अप्लाई करना है, तो ये जो है वीज़ा वगैरह, वीज़ा की ऑफिसेज जो है वो भी आपको वहाँ पे टेलीफोन प्री-स्क्रीनिंग कर लेते हैं, टेलीफोन के ऊपर कर लेते हैं। अगर आप फॉरेन में कहीं स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करते हैं तो स्काइप टेस्ट वगैरह भी आप ले लेते हैं, ठीक है, या आपके टेलीफोन पे भी आपसे ये चीज़ें जो है वो डिस्कस कर लेते हैं, या कुछ ऐसे भी टेस्ट होते हैं जो ऑफलाइन कंप्यूटर के लिए ले जाते हैं, ठीक है, या कुछ टेस्ट जो है वो ऑनलाइन प्रॉब्लम सॉल्विंग के टेस्ट जो है वो आपको ले लिए जाते हैं। तो ये किस्म के टेस्ट हैं जिसमें आप कंप्यूटर्स को इन्वॉल्व करके लिए जा सकते हैं, ठीक है। और उसके अलावा अगर हम अगर टेस्ट के टाइप्स को डिस्कस करें और वो एबिलिटीज़ के परस्पेक्टिव में, तो कुछ टेस्ट ऐसे हैं जो कि कॉग्निटिव एबिलिटीज़ को जो है वो टेस्ट करते हैं। कॉग्निटिव एबिलिटीज क्या है? तो एबिलिटी ऑफ अंडरस्टैंडिंग द थिंग्स, ठीक है,
थिंकिंग पैटर्न्स के से रिलेटेड है और वो उसमें इंटेलिजेंस टेस्ट भी होते हैं और एप्टीट्यूड टेस्ट भी होते हैं. इंटेलिजेंस टेस्ट कौन से हैं? जो टेस्ट ऑफ जनरल इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज दैट मेजर अ रेंज ऑफ एबिलिटीज इंक्लूडिंग मेमोरी वोकैबुलरी वर्बल फ्लुएंसी एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी. ठीक है, और इंटेलेक्चुअल एबिलिटी से बात क्या है कि आप ज़हनी तौर पर जो है वो कितने तेज हैं और कितने मतलब शार्प हैं. ठीक है, और आप किस तरीके से जो थिंकिंग यानी कि आपके जो मुख्तलिफ किस्म के पैटर्न्स हैं उनको कैसे आप आइडेंटिफाई कर लेते हैं. ठीक है, या उसमें आप ये भी चेक करते हैं कि चीज़ें जो है आपको किस तरह याद रहती हैं. मेमोरी का टेस्ट लिया जाता है. मिसाल के तौर पर आपको एक कार्ड दिखाया जाएगा, उस कार्ड को 10 सेकंड के लिए आपके सामने डिस्प्ले किया जाएगा, उसके ऊपर एक लफ्ज़ जो है वो लिखा होगा. ठीक है, आपने उसको पढ़ना है और उसको मेमोराइज करना है, उसको आपने सेंटेंस में यूज़ करना है. ठीक है, तो ये क्योंकि एक मेमोरी का टेस्ट हो गया कि आपने एक चीज़ को देखा और फिर कितनी देर आप याद रखते हैं. ये इतना इंपॉर्टेंट होता है, खासतौर पर देखें कि जो पुलिस कॉन्स्टेबल्स होते हैं उनके सामने गाड़ियाँ गुजर रही होती हैं तो उनकी नज़र होती है कि ये कौन सी गाड़ी अभी गुजरी, उसका कलर क्या था और उसका आगे वो नेम प्लेट भी पढ़ लेते हैं फौरी तौर पर, ये किस तरह का नेम प्लेट है. थोड़े थोड़े एक टाइम पीरियड के लिए उनके पास ये चीज़ें याद रहती हैं अगर कोई आप, ताकि उन्हें आइडेंटिफाई हो कि ये कौन सी चीज़ें हैं. ठीक है, तो ये मेमोरी का जो है वो टेस्ट भी लिया जाता है. ये इंटेलिजेंस रिलेटेड है. वोकेबलरी मुख्तु किस्म की वोकेबलरी आपके पास जो है वो भी नोट करते हैं. वर्बल फ्लुएंसी कि आप किस तरीके से अल्फाज का चुनाव करते हैं और किस फ्लुएंटली आप वो बात कर सकते हैं. न्यूमेरिकल एबिलिटी यानी कि जो अर्थमेटिक्स हैं या मैथमेटिकल जो सोल्यूशन हैं वो आप कितने जल्दी जो है वो परफॉर्म कर लेते हैं और कितना एक्यूरेटली परफॉर्म कर लेते हैं. ठीक है, एप्टीट्यूड टेस्ट में टेस्ट जो है वो कुछ मेंटल एबिलिटीज को टेस्ट करते हैं जिसमें हम इंडक्टिव और डिडक्टिव रीजनिंग की बात करते हैं. ठीक है, इंडक्टिव और डिडक्टिव रीजनिंग की बात क्या है कि इंडक्टिव रीजनिंग ये है कि आप मुख्तलिफ किस्म के जो है वो सिक्वेंसेस को मतलब मुख्तलिफ किस्म के इवेंट्स को देखें और उनके सिक्वेंसेस को आइडेंटिफाई करें और आप एक नया जो है वो थ्योरी डेवलप कर लें या एक नया जो है कॉन्सेप्ट डेवलप कर लें. ये इंडक्टिव रीजनिंग है. डिडक्टिव रीजनिंग ये है कि अगर कोई पहले से एक थ्योरी मौजूद है उस थ्योरी को आप अप्लाई करने की आपका सलाह मौजूद हो. ठीक है, और वर्बल कॉम्प्रिहेंशन क्या है कि आप मुख्तलिफ अगर आपको टेक्स्ट दिया जाए उस टेक्स्ट को आप पढ़ें और आइडेंटिफाई करें, अंडरस्टैंड करें और उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन हैं आप उसको जो है वो आंसर कर सकें. और मेमोरी भी इसमें आ जाती है और उसके अलावा न्यूमेरिकल एबिलिटी भी इसमें एप्टीट्यूड टेस्ट में जो है वो इंक्लूड होती है. ओके सर. जी जी सर, इंडक्टिव एंड डिडक्टिव वापस समझाइए. जी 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 जी, इंडक्टिव एंड डिडक्टिव रीजनिंग. ठीक है, अच्छा, इंडक्टिव रीजनिंग ये है कि अगर आप मिसाल के तौर पर जो है कोई एक आप अगर आपको एग्जांपल दें, हालांकि हम ये यूज़ करते हैं कि एक थ्योरी है जो पहले से डेवलप्ड है. ठीक है, और उस थ्योरी को अगर आप यूटिलाइज कर रहे हैं और उसको अप्लाई कर रहे हैं तो फिर ये डिडक्टिव रीजनिंग है. इंडक्टिव रीजनिंग ये कि थ्योरी आप नए सिरे से डेवलप कर दें, यानी कोई नई थ्योरी आप खुद डेवलप कर रहे हैं. मिसाल के तौर पर हम ये पहले कहते थे एक थ्योरी है एट्रीब्यूशन थ्योरी. ठीक है, एट्रीब्यूशन थ्योरी ने यह किया कि अगर कोई बंदा गलती करता है तो उसकी दो एट्रीब्यूशन होती हैं. ठीक है, और एक एट्रीब्यूशन ये है कि एक बंदा जो है वो अगर मिसाल के तौर पर सेल्स जो है एक इदारे की जो है वो हो गई मतलब डिक्रीज हो गई. ठीक है, एक सेल्स मैन है उसकी सेल्स जो है वो मतलब पिछले मंथ के मुकाबले में इस महीने उसकी सेल जो है वो कम आई है. तो वो मैनेजर जो है वो उससे पूछेगा, हो सकता है कि वो मैनेजर कहेगा जी ये इस सेल्समैन की गलती है कि जिसकी वजह से ये सेल्स कम आई है. ठीक है, तो अब कि आपने क्या किया, उस सेल्समैन की गलती की यानी सेल्समैन की एफिशिएंसी की गलती की, ये इसकी समझो एक इंटरनल एट्रीब्यूशन है. ठीक है, आप कहते हैं जी कि ये बंदा ये गलती इसके अंदर है. मगर एक एक्सटर्नल एट्रीब्यूशन होती है. एक्सटर्नल एट्रीब्यूशन क्या है कि आप कहें जी नहीं यार आजकल जो मार्केट में सिचुएशन कुछ ऐसी थी लॉकडाउन की वजह से या कुछ मार्केट की कंडीशंस ऐसी हैं जिसकी वजह से सेल्स आपकी ड्रॉप हो गई है. ये एक्सटर्नल एट्रीब्यूशन है. समझ आ रही है? अब ये एक थ्योरी मौजूद थी, आप उस थ्योरी को अप्लाई कर रहे हैं तो ये जनाब आपने एक डिडक्टिव रीजनिंग है. तो अगर आप कहेंगे कि मतलब किस तरीके से लोग जो है वो फैसला लेते हैं और तो ये आप इंटरनल और एक्सटर्नल एट्रीब्यूशन का यूज़ कर सकते हैं. मगर अगर एक बंदे ने जो है वो कहता कहा कि नहीं यार हमने कंडीशन देखी है, हमने देखा कि सिर्फ ये दो अप्रोचेस नहीं होती हैं, एक ऐसी अप्रोच भी है. कुछ मैनेजर्स ऐसे कहते हैं कि कहते हैं यार ठीक है बात जो है वो
कॉन्टेक्स्ट की भी है, बात आपकी भी है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि दोनों की गलती हो सकती है। अब ये चीज पहले से थ्योरी के अंदर मौजूद नहीं थी, मगर उन्होंने एक नई चीज आइडेंटिफाई की कि नहीं, ये जो है वो एक ऐसी कंडीशन हो सकती है जिसमें हम कहते हैं कि ये रिलेशनल एट्रीब्यूशन का नाम दिया उन्होंने, क्योंकि ये गलती जो है वो दोनों की हो सकती है। यानी कि एक हालात भी खराब थे, ठीक है मानते हैं, मगर बंदे ने खुद ने भी मेहनत नहीं की, ये दोनों चीजें आ गई, तो ये रिलेशनल एट्रीब्यूशन की, तो उन्होंने एक थ्योरी के अंदर एक नई चीज जो है वो आइडेंटिफाई कर ली। तो ये जब आप इस तरह की बात करते हैं तो ये इंडक्टिव रीजनिंग है, जिसके तहत आप नई थ्योरी डेवलप करते हैं, या आप कंडीशन को चेक किया और उस कंडीशन के मुताबिक आपने एक नया जो है वो कॉन्सेप्ट और नया जो है वो डेवलप किया। तो ये जो है ना, इसको हम इंडक्टिव रीजनिंग कहते हैं, ठीक है। थैंक यू सर। सर जी जी सर, एप्टीट्यूड लफ्ज़ ही माना जाए, एप्टीट्यूड कहते हैं रुझान को, ठीक है, मतलब एक आपका जो मैलान या रुझान किस तरफ है। मिसाल के तौर पर एक एक स्टूडेंट है, एक बंदा जो है वो अगर एक बच्चा जो है वो घर से बाहर निकलता है और वो कहता है कि मुझसे कौन खेलेगा, मेरे साथ कौन खेलेगा, और दूसरा जो है बच्चा वो बाहर निकलता है कि यार, वो कहता है कि मैं किसके साथ खेलूं, ठीक है। अब ये दोनों में फर्क है ना, एक कहता है मेरे साथ कौन खेलेगा और दूसरा जो है वो कहता है कि मैं किसके साथ खेलूं, ठीक है। अब ये दोनों चीजें, दोनों बंदे खेलना चाहते हैं, ठीक है, मगर दोनों के बाद में फर्क आ गया। अब मुझे ये बताएं कि अगर इन दोनों में से आप को आइडेंटिफाई करना है कि लीडर कौन है, कौन सा बंदा है जो कि आगे चलकर लीडर बन सकता है, तो कौन सा बंदा हो सकता है, कौन सा बच्चा हो सकता है? वो जो कहता है मेरे साथ कौन खेलेगा, मेरे साथ कौन खेलेगा, ये उसके ये उसके एप्टीट्यूड से जाहिर होता है, ठीक है, कि जी वो बच्चा जो क्या करेगा, ठीक है। तो आपने देखा होगा कुछ बच्चे जो हैं घर के अंदर वो ऐसे होते हैं जो कि मतलब मुख्तलिफ किस्म की ड्राइंग्स कर रहे होते हैं, या कुछ ऐसे होते हैं जो कि बड़ा इंटरेस्ट लेते हैं गाड़ियों को तोड़ने जोड़ने, उनमें इंटरेस्ट लेते हैं। तो हमें ये पता चल जाता है कि एक बच्चा जो है ये जो है वो एक आर्टिस्ट बन सकता है, या ये जो है वो कोई मैथमेटिशियन बन सकता है, या ये बंदा जो है वो कोई जाना मैकेनिकल इंजीनियर बनने की सलाहियत रखता है। तो किस किस्म के उसके रुझान मेलानात कैसे हैं, ठीक है, वो मतलब उसकी पर्सनैलिटी के अंदर कौन से डायमेंशन या कौन से जो है वो सेगमेंट की तरफ उसका रुझान ज्यादा है, तो ये एप्टीट्यूड को हम जाहिर करते हैं, ठीक है। और कुछ टेस्ट जो है वो मोटर एबिलिटी से रिलेटेड होते हैं, और मोटर एबिलिटी से मुराद ये है कि फिजिकल बुनियादी तौर पर उसको ये हम चेक करते हैं, और जिसमें आपके फिंगर्स को की डेक्सटरिटी को चेक करते हैं, कि मैनुअल डेक्सटरिटी हाथ जो है उसके आपके हाथ की पावर कितनी है, और रिएक्शन टाइम आपका क्या है, ठीक है। और उसके बाद फिजिकल एबिलिटीज में और चीज़ें आ जाती हैं कि जी आप स्टैटिक स्ट्रेंथ, डायनामिक स्ट्रेंथ और बॉडी कोऑर्डिनेशन, स्टेमिना, ये कितना आप मतलब बंदे के उस काम करने की सलाहियत कितनी है, कितना एक बंदा कितनी देर एक बंदा खड़े होकर काम कर सकता है, कितनी देर वो बंदा मूवमेंट कर सकता है अपनी बॉडी की, जो है कितना घंटे तक वो मुसलसल बैठ के जो है वो काम कर सकता है, खड़े होकर काम कर सकता है। तो ये मुख्तलिफ किस्म की फिजिकल एबिलिटीज जो है वो चेक करते हैं, ठीक है। और ये मिसाल के तौर पर एक टेस्ट है आपका मैकेनिकल कॉम्प्रिहेंशन का, ठीक है, ये किसी टेस्ट से लिया हुआ है। तो आप यहाँ से अंदाजा लगा लें, मुझे आपको नजर आ रही है स्लाइड, ठीक है। अब इसमें देखें कि दो मेजर जो है वो मतलब ड्राइवर्स मौजूद हैं, और एक ए और दूसरा बी, ठीक है। अब मुझे ये बताएं कि जो एक ड्राइवर है और दो और गियर हैं, गियर ए और गियर बी, ठीक है। अब ड्राइवर जो है वो जहाँ एरो जो है वो दी हुई है, और उस एरो में ये ड्राइवर मूव करेगा, ठीक है। तो अगर इसी एरो के सीक्वेंस में जो है वो क्लॉकवाइज ही अगर मूव करेगा, तो मुझे ये बताएं कि जो कौन सा गियर है जो इसी के ही एरो के हिसाब से मूव करेगा, इसी तरह इसी डायरेक्शन में मूव करेगा, ए करेगा या बी करेगा? सर दोनों नहीं करेंगे। दोनों नहीं करेंगे, गुड, शाबाश। और सर ए करेगा, ए, ठीक है। और सर ए करेगा, ठीक है। और अरीज आप बताएं। देखें ये जो है, जैसे ये जो है वो इस तरह ए, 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 इस तरह मूव कर रहा है ना, ये यहाँ से ऐसे ही है,
ये ड्राइवर जो इस तरह मूव कर रहा है, फ्लाई आपको नजर आई, और जब ये जो है जी, ये अगर इसको नीचे दबाएगा तो इसकी मूवमेंट कैसे होगी, इसकी मूवमेंट ऐसे होगी, एंटी क्लॉकवाइज होगी, ये इस तरह मूव करेगा ना, ठीक है जी। तो ये फिर ये क्योंकि नीचे से ऊपर दबाएगा इसको, ये जब यूं मूव करेगा तो ये वाला इसको नीचे दबाएगा तो ये इस तरह मूव करेगा और ये फिर इस तरह मूव करेगा, क्यों ये कंधा ना, ये जो इसके दांत हैं ये इसको नीचे दबाएंगे ना, ये देखें इसको नीचे दबाएंगे तो ये किस तरह मूव करेगा, नहीं ये इसको ऊपर दबाएगा ऊपर, ठीक है ये वाला इसको ऊपर जाएगा, ये ऐसे मूव करेगा। अभी मेरे हाथ के इशारे आपको नजर आ रहे हैं जी, मेरा फेस नजर आ रहा है आपको जी सर। तो देखें पहले वाला जो है वो ऐसे मूव करेगा जो ड्राइवर है, ऐसे ही है यानी क्लॉकवाइज मूव करेगा, ठीक है, और वो ये ड्राइवर है वो एंटी क्लॉक मूव करेगा, क्योंकि जो ये दांत है वो उसको नीचे दबाएंगे, नीचे दबाएंगे तो ये मतलब इसके अपोजिट डायरेक्शन करेगा, इस तरीके से ये वाला दोनों एंटी क्लॉकवाइज होंगे ना सर, दोनों एंटी क्लॉकवाइज, दोनों कैसे एंटी क्लॉक होंगे, ए जो है वो एंटी क्लॉक मूव करेगा और बी जो है क्लॉकवाइज मूव करेगा। दोबारा गौर करें, सर देखो ना बी भी तो हेड पुश करने का पोनी पासे घूमने, ऐसे क्यों घूमेगा, देखें जो है ए के ये जो है ना डायरेक्शंस, ए वाला जो है आप देखें, ये जो ड्राइवर है, ड्राइवर जब यूं घूमेगा ना मतलब क्लॉकवाइज घूमेगा तो आपको आप देखें कि प्रेशर जो है वो ए के ऊपर कहाँ से पड़ेगा, नीचे की जाना पड़ेगा ना, जहाँ ये दांत मिल रहे हैं इनके आपस में तो नीचे की तरफ मूव करेगा ना, तो ये वो हेड का दोनों के पर जो को बी और जो को उन्हीं डायरेक्शन में घुमा दो ना, बी आर उन्हीं में क्यों घुमा, बी आर मथे में ना वो तो मिल रहा है, यस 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 राइट, नहीं आपने मतलब समझने के बगैर यस कर दिया बात को जान छुड़ाने के लिए, सही है ना, ना ना सर मो हेठा का ने सर्कल दे छु, हां ना हेठा सर्कल, तो बात ये देखें अभी आप लोग सारे मुझे लगता है कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग के अच्छे बंदे नहीं है मैकेनिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, ये तो चलो सी वाला तो मुझे पता है, ये तो वो है क्या नाम है मतलब म्यूजिशियन टाइप बंदा है, ठीक है, तो और इस तरह के तो हमें तो इनका मैकेनिकल चीजों का तो ज्यादा पता नहीं होता, ऐसे है ना हर बंदे के अपने हैं सर, नो बॉडी राइट तो ए ही थिनो ना एना संगन ये पुत्र ड्राइवर संगन ए मूव कंदो ना, ड्राइवर जी डायरेक्शन में बी मूव कंदो, व्हिच गियर विल टर्न द सेम वे एज द ड्राइवर, यानी जिस डायरेक्शन में ड्राइवर मूव कर रहा है इसी डायरेक्शन में कौन सा गियर मूव करेगा, बी वाला मूव करेगा, ये इसके एंटी में मूव करेगा, ये उसके साथ सिमिलरली मूव करेगा, ठीक है, तो ये अब डिटेल्स क्या है, ये मैकेनिकल डायरेक्शन मतलब अंडरस्टैंडिंग को जो है वो आपकी को दायर करेगा, ठीक है ओके। यस सो टाइम ड्राइंग सूट है, नहीं नहीं वो ऐसी नहीं है जी, ओके अब ये कैसे करेंगे, सर मैनुअल डेक्सटरिटी का मतलब क्या है, एक मिनट